अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद असद मलिक। उम्मीद करता हूं आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज आप दोस्तों के लिए एक बेहतरीन और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके हाज़िर हूं। उम्मीद करता हूं आप दोस्तों को मेरी आज की ये वीडियो भी लाज़मी पसंद आएगी। आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपनी टाइपिंग की स्पीड बढ़ा सकते हैं। मीन्स कि अगर आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं या किसी जॉब इंटरव्यू के लिए कहीं भी आप टेस्ट वगैरह के लिए जाते हैं, तो आप अपनी टेस्ट की आपकी जो टाइपिंग स्पीड है आप उसे कैसे ईज़िली से बहुत ज़्यादा स्पीड हाई स्पीड से बढ़ा सकते हैं। और मतलब कि आप एक वर्ड में कितने पर मिनट के हिसाब से अपनी स्पीड को तेज़ कर सकते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ से अपने गूगल क्रोम पे जाता हूँ। क्रोम पे जाने के बाद मैं यहाँ से एक वेबसाइट लिखता हूँ 10fastfingers.com। देख सकते हैं आपको एक यहाँ पे एक प्रीव्यू शो हो रहा है। तो यहाँ पे सिंपली आपने करना है स्टार्ट टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, तो ये देखें यहाँ पे टाइम लिखा हुआ है, यहाँ पे ये। तो मैं आप दोस्तों को इसका दिखा देता हूँ कि किस तरीके से मैं इसे परफॉर्म करता हूँ इसका वर्क। आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके से अपना 1 मिनट में ये टास्क कंप्लीट किया 24 वर्ड्स पर मिनट। आप यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ से एक वर्ड जो मेरा रॉन्ग हुआ उसके बाद करेक्ट वर्ड 22, एक्यूरेसी मेरी है 93.8 और यहाँ पे की स्ट्रोक्स हैं 121.5। मतलब कि मैंने यहाँ पे बेसिकली 5 गलतियाँ की हैं। इनमें से एक वर्ड जो मेरा रॉन्ग था। इसके अलावा मैंने 126 वर्ड्स लिखे जिसमें करेक्ट वर्ड्स हैं। 126 में से 121 वर्ड्स मेरे ओके थे, तो करेक्ट वर्ड 22 है और इसमें मेरी 5 गलती हैं, एक वर्ड्स गलत हुआ है और मेरी जो नेट स्पीड है वो है 24 वर्ड्स पर मिनट। तो गाइस इस तरीके से आप अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को मेरी आज की वीडियो ये लाजमी पसंद आएगी। अगर आप दोस्तों को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।